जैसा कि आप देख सकते हो मेरा एक कैबिनेट आ चुका है, आ गया है मेरा कैबिनेट। वेलकम टू माय चैनल गेम फ्लिक्स। आप देख सकते हैं कि मैंने इलाइट हब से एक एंड स्पोर्ट्स का गेमिंग कैबिनेट मंगवाया था, तो आज डिलीवर हो चुका है। चलिए शुरू करते हैं। मैंने हेड कैम लगाया हुआ है ताकि मैं आपको एक लाइव फुटेज की तरह बता सकता हूँ। मुझे इसमें स्टेबल कैमरा नहीं रखना था, और हाँ, मैं GoPro Hero 7 से शूट कर रहा हूँ। और एक के प्रूफ भी हो जाएगा वीडियो बनाने का, ताकि कुछ भी डैमेज ना हो। डैमेज होगा तो हम उन्हें वीडियो भेज सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कैबिनेट बहुत ही अच्छा कैबिनेट है ये, और मुझे आई थिंक अराउंड 4500 के रेट में ये मिला है मुझे। अमेज़ॉन पे काफ़ी दिन से ट्राई कर रहा था, लेकिन आउट ऑफ स्टॉक है। तो ये मुझे elitehub.com पे मिला है। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप जाके परचेस कर सकते हैं। तो गाइज़, ये है मेरा फाइनल लुक पीसी का, गेमिंग पीसी का। काफ़ी टाइम से इसका इंतज़ार था और ये फाइनली सेटअप हो चुका है। तो मैं आपको एक एक कंपोनेंट्स दिखा देता हूँ कि मैंने क्या क्या यूज़ किया। तो पहले आते हैं मदरबोर्ड पे। इसमें मैंने मदरबोर्ड यूज़ किया है P450 ओरस प्रो वाईफाई का। मैंने AMD का Ryzen 5 3600 प्रोसेसर यूज़ किया है। और जो मैंने ग्राफिक कार्ड है वो गीगाबाइट का RTX 2060 सुपर। और जो ये पावर सप्लाई है वो गीगाबाइट का P650B। और इसी में मैंने 16 GB रैम यूज़ की है, 2 TB की हार्ड डिस्क यूज़ की है, और SSD है वो 240 GB की है। तो चलिए मैं आपको एक फाइनल लुक क्लोजली दिखाता हूँ कि कैसा ये दिखने वाला है। तो ये है मेरा एंड ई स्पोर्ट्स का कैबिनेट।
और ये मेरी स्क्रीन है। मैंने अभी फ़िलहाल मॉनिटर नहीं लिया है। मेरे पास सोनी का टीवी एक एक्स्ट्रा था तो मैंने वो यूज़ किया और इसमें मैंने फ़िलहाल स्टीम डाउनलोड कर लिया है और काउंटर स्ट्राइक GTA वाइस सिटी दोनों गेम डाउनलोड हो चुकी है। तो नेक्स्ट वीडियो में इसका गेम प्ले भी मिल जाएगा। फ़िलहाल ये मेरा फाइनल लुक है साइड पे। तो ये है मेरा फाइनल लुक। प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि आपको ये मेरा पीसी टूर, पीसी सेटअप कैसा लग रहा है। ये मेरा फर्स्ट गेमिंग पीसी है। और हाँ, एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट करनी थी कि आज तक शायद किसी ने नहीं किया होगा ये। मैं मेरी फर्स्ट वीडियो में एक गिव अवे करने वाला हूँ और वो है ये गेमफ्लिक्स का मग। आपको शायद वीडियो में नहीं पता चल रहा होगा, लेकिन इसकी आप क्वालिटी देखोगे तो बहुत ही अच्छी है। और मैं आपको चलो प्राइस भी बता देता हूँ। इसकी 500 प्राइस है, लेकिन ये मैं एब्सोल्युटली फ्री दे रहा हूँ मेरे सब्सक्राइबर को। आपको करना क्या है, आपको सिर्फ इतना ही करना है कि मेरी वीडियो पे जाके आपको लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है गेमफ्लिक्स पे, और उसका स्क्रीनशॉट मुझे मेरे दिए गए हुए व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करना है। तो और 1 वीक में मैं एक विनर चॉइस करूँगा और उसको मैं ये कुरियर से सेंड कर दूँगा। उसको गेमफ्लिक्स का एक मग मिलेगा। आप देख सकते हैं गेमफ्लिक्स। और ऐसा कभी किसी ने नहीं किया होगा अपनी फर्स्ट वीडियो में एक गिव अवे। तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब गेमफ्लिक्स।